गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। आज हम न्यू चैप्टर नंबर 14 ऑफ द बुक ग्रीन वर्ल्ड ऑफ क्लास थर्ड बिगिन करेंगे। द चैप्टर नंबर इज 14. द नेम ऑफ द चैप्टर इज एनिमल्स इन अवर होम्स. एनिमल्स इन अवर होम्स. So there are various animals which we keep in our homes like cats, dogs, rabbits, rats. So let us begin the chapter. रिद्धि हैज अ पेट डॉग. रिद्धि के पास क्या है? एक पेट डॉग है. हिज नेम इज स्नोई. क्या नाम रखा है? स्नोई. वन डे स्नोई हर्ड अ साउंड एंड स्मेल्ड समथिंग स्ट्रेंज. तो रिद्धि के पास जो डॉग है उसका नाम है स्नोई, और स्नोई जो है उसको बहुत स्ट्रेंज सी स्मेल आ रही है, अलग सी स्मेल आ रही है, अलग सी आवाजें आ रही हैं. ही रेन टू द बालकनी एंड बिगेन टू बार्क. अब वो बालकनी की तरफ भागा और बार्क करने लग गया, भौंकने लग गया. रिद्धि's father came out to him to be quiet, but Snowy would not stop barking. तो क्या हुआ? रिद्धि के फादर घर से बाहर आए बालकनी की तरफ कि स्नोई को शांत कर दें, उसको शांत करें, बट स्नोई क्या है, लगातार बार्क करे जा रहा है. रिद्धि's father went to the balcony and switched on the light. फिर रिद्धि के फादर ने क्या करा? बालकनी में जाके लाइट को ऑन कर दिया. In the meantime, इसी बीच, other neighbors too woke up and came out to their homes. तो क्या हुआ? इसी बीच में स्नोई की आवाज सुन के उनके जो नेबर्स हैं वो भी घर से बाहर निकल के आ गए हैं, क्योंकि इतना भौंक रहा है डॉग, तो सब बाहर आ गए. The Mehras who were their neighbors were away on holiday. मेहराज क्या है? उनके पड़ोसी हैं. मेहराज जो है उनके पड़ोस में रहते हैं और वो छुट्टी के लिए बाहर गए हुए हैं, घूमने गए हुए हैं. All the neighbors ran to Mr. Mehra's house. तो सारे नेबर्स मेहरा के घर पे गए हैं, क्योंकि वहां डॉग जो है लगातार बाग करे जा रहा है. They caught the thief. उन्होंने चोरों को पकड़ लिया. And called the police. और पुलिस को बुला लिया. तो उसका मतलब जो डॉग था रिद्धि का, वो क्यों बाग कर रहा था? क्योंकि वहां पर चोर थे. चोरों को पकड़ लिया गया है और उसको पुलिस को दे दिया गया है. एवरीवन पैट स्नोई. सबने स्नोई को प्यार करा, उसको हाथों से प्यार करा. डॉग को ऐसे छू के टच करके पैट करते हैं. ही वॉज द हीरो. वही हीरो था, क्योंकि उसे स्ट्रेंज स्मेल आई थी, वही भौंक रहा था, उसकी वजह से सारे पड़ोसी उठे थे और चोर को पकड़वा लिया था. He was saved a house from being bludged. तो उसने घर को चोरी घर में जो चोर आए थे चोरी करने से बचाने के लिए सब उसको प्यार करते. डॉग को उसने घर को चोरी होने से बचा लिया. पेट एनिमल्स. अब है पेट एनिमल्स. एन एनिमल दैट वी कीप एट होम इज कॉल्ड अ पेट. जिन जानवरों को हम घरों में रखते हैं उसको कहते हैं पेट. इफ यू कीप अ पेट एट होम. अगर आप पेट को अपने घर पे रख रहे हो, यू मस्ट टेक केयर ऑफ इट. तो उसका ध्यान रखना चाहिए. अब है केयरिंग फॉर पेट एनिमल्स. अब पेट एनिमल्स की केयरिंग कैसे करनी है? दे नीड टू बी लव्ड. उनको प्यार से रखना चाहिए. दे नीड टू बी गिवन सफिशिएंट फूड एंड क्लीन वाटर. उनको उनकी जरूरत के हिसाब से पानी भी देना चाहिए. पानी की जरूरत होती है, सफिशिएंट फूड देने की जरूरत होती है, और खाना और पानी साफ सुथरा होना चाहिए. This is a photo of a dog. This is a photo of the cat, which are pet animals. They need to be kept clean. उन्हें साफ रखने की भी जिम्मेदारी उसके मालिक की है. They need to be taken to a vet. उनको जानवरों के पास, डॉक्टरों के पास भी लेके जाने की जिम्मेदारी किसकी है? उनके मालिकों की. From time to time. समय से समय तक हमें उन्हें जानवरों को क्या करना चाहिए? समय से डॉक्टर को दिखा देना चाहिए कि उन्हें कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि कभी कभी दिक्कत हो जाती है जानवरों को भी, तो उन्हें डॉक्टरों के पास लेके जाने की भी जिम्मेदारी उनके मालिकों की. ठीक है. अब है फार्म्स एनिमल्स. फार्म एनिमल्स आर द एनिमल्स विच आर केप्ट इन फार्म. ऐसे जानवर जिन्हें फार्म्स में रखा जाता है,
रेजिंग के लिए, उनको कहते हैं हम फार्म एनिमल्स। पीपल कीप काउस, buffaloes, हॉर्सेस इन फार्म। तो लोग क्या करते हैं, गाय को, भैंसों को, घोड़ों को रखते हैं अपने फार्म्स में, शिप्स को रखते हैं, गोट्स को रखते हैं। दे आर kept इन प्लेसेस स्पेशली मेड फॉर देम। उन्हें उन जगहों पे रखा जाता है जो उनके लिए बनाई गई होती हैं। सम पीपल कीप hens एंड ducks एज वेल। कुछ लोग hens और ducks को भी रखते हैं। डू यू नो व्हाई दीज एनिमल्स आर kept in farm? क्या आप जानते हैं इन्हें फार्म्स में क्यों रखा जाता है? दिस इज बिकॉज farm have a lot of open space around and graze। तो इनका कारण ये है कि गाय वगैरह को, बेफेलोस को, शीप्स को, इन्हें एक प्रॉपर स्पेस, एक अच्छी स्पेस चाहिए होती है जिससे वो एक जगह रोम कर सके, चल सके थोड़ा बहुत। तो इसलिए इन्हें फार्म्स में रखा जाता है। दिस इज नॉट अवेलेबल इन सिटीज। और इतनी जगह जो है सिटीज में नहीं होती है। ठीक है। So let us meet in our another part. The part 1 of this chapter is complete.